दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि मेरी सबसे पहली वीडियो आप देख सकें। नमस्ते दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल जॉन आर्यन क्रिएशन। आप एक तरफ देख रहे फोटो को, ये फ़ोटो एक सिंपल है, ठीक है। ये फ़ोटो को मैं बनाकर ये फ़ोटो बनाया उसी पर बैठा हुआ। चलिए आज मैं आपको ये फ़ोटो को एडिटिंग करना सिखाने जा रहा हूँ। चलिए टाइम न गवाते हुए वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। गैलरी को ओपन कर लें। गैलरी को ओपन करने के बाद मैं ये फ़ोटो को पिकआर्ट में लेके जा रहा हूँ। मैं अब ये फ़ोटो को पिकआर्ट में मैं आ चुका, मैं अभी से ऐड फ़ोटो में जा रहा हूँ। अब मैं फ़ोटो ले रहा हूँ इसमें, जो मैं इसमें क्या क्या ऐड फ़ोटो में डाल सकता हूँ। लेकिन मैं 2 फ़ोटो ले चुका हूँ, एक मून वाला और एक मैं लालटेन वाला ले चुका हूँ। चलिए हो चुका है। मैं अभी से मैं फिर से मैं ऐड फ़ोटो में गया हूँ। हाँ, मैं लेज़र ले रहा हूँ, लेज़र अभी खोज रहा हूँ, मिल नहीं रहा है। देखिए मिल चुका, मैं इसे मैं लगा दे रहा हूँ। हाँ ठीक है। अब मैं फिर से ऐड फ़ोटो में गया हूँ, जो मैं फ़ोटो को अपने एडिट करूँगा मैं अपना फ़ोटो को। देखिए मेरा आ चुका है। मैं इसे अब इरेज कर ले रहा हूँ, इरेजर टूल लेकर। देखिए हो चुका है। अब मैं इसे इरेजर टूल से थोड़ा सा इरेज कर ले रहा हूँ, जो हिस्सा एक्स्ट्रा आ चुका है। देखिए ये जूता वाला नहीं हुआ था, मैं इसे पेन टूल लेकर कर लिया हूँ। सेट कर रहा हूँ बोट में, सॉरी नॉब। हाँ मैं इरेजर टूल लेकर इरेज कर ले रहा करके। देखिए हो चुका है। देखिए कुछ हिस्सा मेरा ये आ चुका है, तो मैं किया था इरेज। मैं इरेजर टूल लेकर मैं इरेज कर ले रहा इसे फिर से, ठीक है। अब मैं इसे सेव कर लेता हूँ। हो चुका है। गैलरी को ओपन करने के बाद मैं इसे अब ये फ़ोटो को मैं फोटोशॉप एक्सप्लोरर में लेके जाऊंगा अभी, ठीक है। हाँ देखिए मेरा आ चुका ये। सेम मैं स्केल को मैं बढ़ा लेता हूँ, मैं इसके बाद मैं सेव कर लेता हूँ। अब जो मेरा हो चुका है, हाँ इसे मैं अब इसे स्नैपचैट में लेके जा रहा हूँ। ठीक है, मैं प्रोजेक्शन को कर ले लिया हूँ।